Okay, student, from this class we are going to start with the Java now. Okay, and in Java, children, the first topic which we are going to cover, that is object passing. Okay, and in object passing, children, we have to learn few new things. Okay, and before starting with the topic, we have to revise some work from class 10th and 11th also. Okay, children, and we will also learn in this lecture that what is the advantage of using object passing. Means the concept of object passing is how useful in Java programming language. Children, this topic is also known as working with multiple object. Okay, we can also call it working with multiple object. It means, children, now we have to learn that how can we make or how can we create the multiple objects of a class in Java and how they communicate with each other. Okay, children. So first of all, beta, we have to start with the revision of class 11. So for this purpose, here is a class, a very simple class, children, and everything you know about this, as I told you that we are just going to do the revision from the previous classes. Okay, so now look at the class very carefully. The name of the class is given as student, and it is having three data member: roll number, name and marks. Okay, and as you know already, ki usually all the classes, they have three type of method: one for input, one for processing, and one for output. So in the same bit of way, here also in this class we are having three method: void input, it takes the entry of roll number, name and marks, means all the three data members are entered here. Then the second one is void check, it checks the mark of the student. Okay, and if the marks is less than 40, then it prints fail, otherwise it prints pass. Okay, and now the third function is void show, and children, it prints the details of that student. Okay, mean roll number, name and mark, all the three data members get printed in this method. Okay, children, so very simple class is there. Okay, and the thing which we already know from the previous classes also, now I am going to write down the main method. As all of you know that this class is not going to work until we create the object of this class. Okay, so in the main function psvm, you know, public static void main. And now look at the first line here. Okay, children, the first line is given here as student s1 equal to new student. You know, now what are we going to do? We are creating the object of the class student, and name of the object is s1. It means we are creating the first object of this class, and you know that this kind of memory will be allocated. Okay, in your primary memory, the name of the object is s1, and you know it is having three data member: roll number, name and marks. Okay, so three memories will be created for roll number, name and mark. And children, you know that there are three methods also. As all of you know that a class consists of two type of components: data members and member methods. So you know that these are the three data member: roll number, name and mark. And after that, there are three methods in this object. First one is input, which takes the entry of the data member; check, which checks whether the student is passed or failed; and show, which prints all the information of that student. Okay, children, so it was the first line of the main method. After that, children, see the second line: student s2 equal to new student. Okay, children, so now we created the second object of the class. Okay, so in the same manner as the previous one, the second object will be also created, having three data members: roll number, name and mark. And there will be three member method: input, check and show. So children, you know that both of these objects, they belong to the same class. And as all of you know already, a class
through a class we can create number of object and there is no limitation in that. Okay, हम एक क्लास के कितने भी ऑब्जेक्ट आराम से क्रिएट कर सकते हैं और इसकी कोई जो है लिमिटेशन नहीं होती. ठीक है, तो बेटा मैंने यहाँ पे एक क्लास बनाई थी और इसके मैंने दो ऑब्जेक्ट बना लिए S1 और दूसरा क्या बना लिया S2. ठीक है, अब चलिए फिर से मेन में. इन द मेन चिल्ड्रन लुक व्हाट इज टोल्ड हियर नाउ S1 डॉट इनपुट. ठीक है ना, यानी कि नाउ वी आर कॉलिंग द मेंबर मेथड फ्रॉम द क्लास S1. व्हेन आई एम सेइंग S1 dot input, so you know that we are calling the method from the first object, okay na, because the name of the object written is here S1. तो यानी कि बेटा जो पहला object है वो अपने अंदर से कौन सा method call करेगा, input. तो यानी कि control आपका किधर जाएगा, input वाला जो method है यहाँ पर आपका control चला जाएगा. ठीक है, and it will take the entry of three values, roll number, name and mark. Okay children, so now here we have to take care. Okay, roll number, name and mark, these are the three variables, but of which object? Question is this, ki for which object it will take the entry for roll number, name and mark. So as all of you know ki we are calling the method from the object S1. ठीक है ना, हमने क्या लिखा था यहाँ पे S1 dot input. तो यानी कि ये जो roll number name, ये जो call होगा function roll number name और marks. ठीक है, तो ये जो तीनों यहाँ पे variable use हुए हैं function के अंदर, ये किसके होंगे, S1 के होंगे, पहले object के होंगे. तो अब आपने suppose बेटा यहाँ पे roll number input कर दिया 10, आपने name input कर दिया x y z. ठीक है, और marks आपने कितने input कर दिए suppose 62. तो बेटा ये तीन वैल्यू आपने पहले ऑब्जेक्ट के लिए इनपुट कर दी. नाउ इन द सेम वे नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट लाइन ऑफ द मेन S2 डॉट इनपुट. अब देखिए क्या हुआ, अब आपने फिर से यही वाला कॉल किया मेथड, कौन सा, इनपुट वाला मेथड आपने फिर से कॉल किया, लेकिन अब की बार कहाँ से कॉल किया आपने, सेकेंड वाले ऑब्जेक्ट से. यानी कि यही वाला जो मेथड है, यही जो बॉडी है बेटा, ये फिर से एग्जीक्यूट होगी, पर अब की बार कहाँ से एग्जीक्यूट होगी, सेकंड ऑब्जेक्ट के अंदर से. और अब की बार फिर जब ये फंक्शन चलेगा तो बेटा इट विल अगेन आस्क यू टू इनपुट द रोल नंबर, नेम एंड मार्क्स, बट क्वेरी विल रिमेन द सेम फॉर विच ऑब्जेक्ट. तो अब की बार भी आप ध्यान से समझ जाओ, आपकी बार आपने कॉल किया है फंक्शन किससे, S2 डॉट इनपुट, यानी सेकंड ऑब्जेक्ट यूज किया है. तो जब सेकंड ऑब्जेक्ट यूज किया है, यानी कि इस बार जो ये जो फंक्शन है ये आपके सेकेंड ऑब्जेक्ट की बॉडी से कॉल हुआ है. तो अब की बार ये जो रोल नंबर, नेम और ऑब्जेक्ट की आप एंट्री करोगे, ये कहाँ जाके स्टोर होंगे, सेकेंड ऑब्जेक्ट में. यानी कि सेकेंड ऑब्जेक्ट में सपोज रोल नंबर क्या है 15, नेम क्या इनपुट हो गया ए बी सी. ठीक है, और मार्क्स हमने कितने इनपुट कर दिए 38. ठीक है, तो ऐसे देखिए बेटा, एक क्लास के दो ऑब्जेक्ट हो गए, यानी दो हो गए स्टूडेंट. ठीक है, पहला स्टूडेंट रोल नंबर 10, सेकंड स्टूडेंट रोल नंबर 15, एक का नाम है एक्स वाई जेड, सेकंड का ए बी सी, और ऐसी दोनों के मार्क्स इनपुट हो गए. ठीक है बेटा, तो हमने एक क्लास से दो ऑब्जेक्ट बना लिए. इसके बाद फिर अगली लाइन अगर आप देखो अपने मेन में क्या लिखा आपने, S1 डॉट चेक, यानी कि ये जो चेक वाला फंक्शन है ये कहाँ से कॉल होगा आपके, फर्स्ट ऑब्जेक्ट से कॉल होगा. और ये क्या करेगा, चेक करेगा इफ मार्क इज लेस देन 40. क्वेरी फिर वही है बेटा कि ये जो मार्क यहाँ पे लिखा है तो ये मार्क किस ऑब्जेक्ट का होगा, क्योंकि अभी हमारे पास जो फिगर है यहाँ तो दो मार्क हैं, एक के मार्क 62 हैं, एक के मार्क 38 हैं. ठीक है, तो आपको फिर से यहाँ पे मैं बार बार रिपीट करता रहूँगा कि अब की बार जो आपने यहाँ कॉल किया था फंक्शन, वो क्या कॉल किया था, S1 डॉट चेक, यानी कि बेटा ये जो आपने चेक वाला फंक्शन कॉल किया है ये कहाँ से कॉल किया है, अपने फर्स्ट ऑब्जेक्ट की बॉडी से कॉल किया है. यानी कि ये जो फंक्शन है आपका चेक, ये आपका कहाँ पे एग्जीक्यूट हो रहा है इस समय, S1 की बॉडी में एग्जीक्यूट हो रहा है. ठीक है ना, यानी पहले ऑब्जेक्ट की बॉडी में. यानी यहाँ पे जो मार्क जो चेक होंगे वो किसके चेक होंगे, पहले ऑब्जेक्ट के चेक होंगे. तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट वाले में, यानी जो पहला ऑब्जेक्ट है स्टूडेंट का, वहाँ पे बेटा मार्क की वैल्यू कितनी है 62. तो यानी ये यहाँ पे क्या चेक करेगा, इफ 62 इज लेस देन 40, आप क्या देखते हो, आंसर क्या आता है मेरा, फॉल्स. तो यानी कंट्रोल कहाँ जाएगा, एल्स में. और यहाँ पे ये क्या प्रिंट करने वाला है बेटा,
पास प्रिंट कर देगा, यानी जो पहला स्टूडेंट है वो तो मेरा पास है। इसके बाद फिर अगली लाइन चेक करिए, मेन में क्या लिखी है, एस टू डॉट चेक। अब देखिए यहाँ पे एस टू डॉट चेक, यानी कि अब आप यही सेम फंक्शन चेक वाला फिर से कॉल कर रहे हो, लेकिन कहाँ से कॉल कर रहे हो, सेकेंड ऑब्जेक्ट की बॉडी से, ठीक है ना। यानी कि अब जब अब ये फंक्शन बेटा सेकेंड ऑब्जेक्ट के लिए चलेगा, तो यानी कि ये फिर से चेक करेगा इफ़ मार्क इज लेस देन 40, पर अब की बार ये मार्क कहाँ का होगा, सेकेंड ऑब्जेक्ट का होगा। तो सेकेंड ऑब्जेक्ट में बेटा क्या वैल्यू है मार्क की, 38, यानी कि ये यहाँ पे क्या चेक करने वाला है, अब इज 38 लेस देन 40, यस। तो अब की बार क्या लिख के आ जाएगा यहाँ पे, फेल लिख के आ जाएगा, ठीक है ना। तो यानी कि जो पहला स्टूडेंट है वो तो पास है, क्यों, क्योंकि उसके मार्क्स जो है 62 हैं, और जो सेकंड वाला 38 है, यानी कि वो फेल है, ठीक है ना। और फिर इसके बाद आखिरी की दो लाइनें देखिए क्या लिखी है मैंने, एस वन डॉट शो, और फिर अगली लाइन क्या है, एस टू डॉट शो। तो यानी कि अब आप समझ रहे हो ना, ये जो शो वाला फंक्शन है विच प्रिंट्स द इंफॉर्मेशन, ये पहले फर्स्ट ऑब्जेक्ट के लिए चलेगा और क्या क्या प्रिंट कर देगा, 10, एक्स वाई जेड और 62। तो यानी कि ये जो आपकी होगी इन्फॉर्मेशन, ये बेटा पहले ऑब्जेक्ट के लिए प्रिंट हो जाएगी, और इसके बाद फिर आखिरी लाइन चलेगी आपके प्रोग्राम की, दैट इज़ एच टू डॉट शो। यानी कि यही शो वाला फंक्शन फिर से एग्जीक्यूट होगा, लेकिन अब की बार सेकेंड ऑब्जेक्ट के लिए। और सेकेंड ऑब्जेक्ट में बेटा जो दी गई है स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन, सबसे पहले रोल नंबर प्रिंट करेगा, तो रोल नंबर प्रिंट हो जाएगा 15, नेम प्रिंट हो जाएगा ABC, और जो है मार्क कितने प्रिंट हो जाएंगे इसके, 38। तो यानी ये जो इन्फॉर्मेशन होगी ये प्रिंट होगी आपकी सेकंड ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो बेटा ये वो सब चीज़ें जो आपको ऑलरेडी आती हैं, आपको पहले से सिखा दी गई हैं, ठीक है ना। क्लास 10th एंड 11th में आपने इसके ऊपर प्रोग्रामिंग की है, एंड ऑल ऑफ यू नो वेरी वेल अबाउट दिस, लेकिन थोड़ा सा इसका मैंने रिविज़न कराया। अब बेटा मैं आपको जो है इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूँ अपने अगले टॉपिक की तरफ, ठीक है ना, कि अब कैसी चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है। इसके लिए देखिए मैंने नीचे कुछ यहाँ पे चार स्टेटमेंट्स लिखे हैं बेटा, इनको आप एक एक करके बहुत ध्यान से देखिएगा और इनको लॉजिकली समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ये टॉपिक पूरा पूरा समझने वाला है, ठीक है ना। तो अब देखिएगा यहाँ पे, सपोज बेटा यही कोई क्लास स्टूडेंट है और कोई एक ऑब्जेक्ट है, उसमें किसी स्टूडेंट का रोल नंबर, नेम और मार्क्स सब कुछ स्टोर है। अब सपोज़ आपको बेटा वो तीनों इन्फॉर्मेशन, यानी कि रोल नंबर, नेम और मार्क्स किसी फंक्शन में पास करने हैं, ठीक है। तो अब आप ये देखो कि वो जिस फंक्शन में पास कर रहे होगे वहाँ का जो मेथड हेडर होगा वो कैसा होगा, ज़रा ध्यान दीजिए सही है कि नहीं। वॉइड फंक्शन, इसके बाद देखिए ब्रैकेट में आपको रोल नंबर, नेम और मार्क्स पास करने हैं, तो पहला वैल्यू क्या होगा, INTR, सेकेंड क्या है स्ट्रिंग n, यानी कि नेम पास करने के लिए, और तीसरा क्या है INTM, यानी कि मार्क्स पास करने के लिए, ठीक है। यानी कि बेटा आपको तीन इन्फॉर्मेशन तीनों अलग अलग यहाँ पे पास करनी पड़ेंगी, रोल नंबर, नेम एंड मार्क्स, ठीक है। और बेटा और हम लोग आज तक यही करते आए हैं क्लास 11 तक, कि हमने जब भी कोई फंक्शन कॉल किया है तो बेटा हम लोगों ने क्या किया है, अब तक वैल्यूज़ को अलग अलग और प्रिमिटिव डेटा टाइप के फॉर्म में पास किया है। जैसे कि यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि मैं तीन वैल्यूज़ पास कर रहा हूँ, तीन वेरिएबल के फॉर्म में पास कर रहा हूँ, ठीक है। अब तुम सोचो कि अगर इसी क्लास स्टूडेंट वाले ऑब्जेक्ट के अंदर अभी केवल तीन बेटा यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है, रोल नंबर, नेम और मार्क्स, और सपोज़ कि अगर इसमें बहुत सारी अगर होती इन्फॉर्मेशन, जैसे कि रोल नंबर, नेम और मार्क्स के अलावा क्लास और सेक्शन, हाइट, वेट, ठीक है ना, एड्रेस, फ़ोन नंबर, यानी सपोज़ कि बेटा 8 to 10 टाइप ऑफ यहाँ पे डेटा मेंबर होते हैं, और आपको अगर इन्फॉर्मेशन पास करनी होती तो आप क्या करते हैं, यहाँ पे ये जो अभी तीन है, ये लिस्ट अभी आपकी जो आर्गुमेंट लिस्ट है बहुत लंबी हो जाती है कि नहीं, आप उसमें हाइट, वेट और जो है फ़ोन नंबर, क्लास, सेक्शन सब अलग अलग करके पास कर रहे होते, ठीक है। तो इसको शॉर्ट करने का कोई तरीका है, बिल्कुल यही हम, और बेटा यही हमारा टॉपिक है, ठीक है। और इसको समझने के लिए आप देखिए अगला वाला स्टेटमेंट, अगला, और बस यहीं से आपकी पढ़ाई शुरू होती है, ठीक है ना। अगला जो है स्टेटमेंट वो क्या कह रहा है, कह रहा है void func, ठीक है, ये क्या है बेटा आपके फंक्शन का नाम है फंसी, void क्या बता रहा है आपके फंक्शन का रिटर्न टाइप, void लगा है, what it means कि द फंक्शन रिटर्न्स नथिंग, फंसी इज द नेम ऑफ द फंक्शन। और अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान दीजिए ज़रा यहाँ पे, ये फंक्शन काम करने के लिए बेटा इसको जो आर्गुमेंट चाहिए वो आज देखिए कौन से टाइप का है, स्टूडेंट ओ बी,
कुछ समझ में आया आपको? ये जो स्टूडेंट है ये क्लास का नाम है, ठीक है, और ये जो ओबी है ये क्या है आपके? ऑब्जेक्ट का नाम है। क्या मतलब हुआ इसका? कि द फंक्शन नीड्स एन ऑब्जेक्ट नेम्ड ओबी ऑफ क्लास स्टूडेंट, यानी कि इस फंक्शन से अगर आपको काम कराना है तो अब की बार आप एक ऑब्जेक्ट पास करिए, कौन सी क्लास का? स्टूडेंट क्लास का। तो बेटा अब आने वाले प्रोग्राम में हमको ऐसे ही फंक्शंस मिलने जा रहे हैं, समझे अब? यानी ऐसे फंक्शन जहाँ पे अब हम लोग प्रिमिटिव डेटा टाइप या एरे या मैट्रिक्स नहीं पास करेंगे, हम लोग क्या करने वाले हैं अब? ऑब्जेक्ट पास करने वाले हैं। सवाल ये कि इससे फ़ायदा क्या हुआ? अब आप फर्स्ट और सेकंड वाला जो स्टेटमेंट है इनको ज़रा आपस में कंपेयर करिए। हमारे पास दो रास्ते हैं, अगर हमें किसी स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन अगर पास करनी है तो या तो हम उसका रोल नंबर, नेम और मार्क्स तीनों अलग अलग पास करें, या सेकंड वे क्या हो सकता है, जो सेकंड वाला जो स्टेटमेंट है इसमें क्या किया बेटा, मैंने एक ऑब्जेक्ट पास कर दिया। अब आप ये देखो, सपोज अगर हम ये जो यहाँ पे पहली फिगर पे ध्यान दीजिए, पहली फिगर का क्या नाम है? S1, जो कि मेरे ऑब्जेक्ट का नाम है। अब सपोज कि अगर हम कॉल करें ये वाला फंक्शन फंक, ठीक है ना, फंक वाला फंक्शन कॉल किया और हमने इसमें क्या पास कर दिया? S1 पास कर दिया, ठीक है, यानी कि मैंने इस क्लास का, स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट पास कर दिया। तो आप सबको पता है कि जब ये ऑब्जेक्ट अपने साथ जाएगा बेटा तो ये अपने साथ तीन चीज़ें लेके जाएगा, क्या क्या? S1 डॉट रोल, यानी कि रोल नंबर जाएगा, क्योंकि इस ऑब्जेक्ट के अंदर आप जानते हो तीन चीज़ें हैं, रोल नंबर है, नेम है और मार्क्स हैं। S1 डॉट रोल जाएगा, S1 डॉट नेम जाएगा और S1 डॉट मार्क जाएंगे, ठीक है। तो ये जब अयाला फंक्शन कॉल होगा और आप इसको एक ऑब्जेक्ट पास करोगे बेटा, जैसे मैंने आपको यहाँ पास करके दिखाया, तो अच्छी चीज़ ये है कि अब आपको जो डेटा मेंबर्स हैं ऑब्जेक्ट के या जो भी आपकी एक इन्फॉर्मेशन है उसको अब आपको सेपरेटली यानी अलग अलग नहीं पास करना पड़ेगा जैसे आप पहले अब तक करते चले आ रहे थे। आप खाली एक ऑब्जेक्ट पास कर दीजिए, वो जब जाएगा अपने साथ तो खुद ही सारी इन्फॉर्मेशन यानी उस ऑब्जेक्ट के अंदर जितने भी डेटा मेंबर्स हैं, ठीक है, सारी वैल्यूज़ वो अपने साथ ले जाएगा और साथ में जितने भी उसके मेथड होंगे वो भी साथ में चले जाएंगे, ठीक है ना। तो ये आपका यहाँ पे एडवांटेज होता है ऑब्जेक्ट पासिंग से, ठीक है। ऐसी अगला वाला देखिए स्टेटमेंट आपको क्या समझ में आता है, मैंने लिखा वॉइड फंसी स्टूडेंट OB1 कॉमा स्टूडेंट OB2। कुछ समझ में आया इसमें क्या हो रहा है? क्या हो रहा है बेटा कि ये जो थर्ड वाला जो फंक्शन है फंसी, इसको भी काम करने के लिए दो चाहिए आर्गुमेंट, पर इसकी आर्गुमेंट लिस्ट में दोनों ऑब्जेक्ट हैं, और कौन सी क्लास के ऑब्जेक्ट हैं? यही जो आपने अभी भी बनाया, कौन सा? क्लास स्टूडेंट के दो ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल ये फंक्शन मुझे कहीं अगर कॉल करना पड़ा मेन में, तो मैं क्या लिख सकता हूँ? फंसी, ठीक है, और मैंने क्या लिख दिया? S1 कॉमा H2, यानी कि याला कॉल करो फंक्शन और ये दो जो ऑब्जेक्ट हैं S1 और S2 जो मैंने अभी अभी बनाए हैं इनको पास करो। तो आपको पता है ना जब ये कॉल होगा तो क्या होगा, पहला जो ऑब्जेक्ट है ये जाके कहाँ स्टोर हो जाएगा? OB1 में, और जो सेकंड ऑब्जेक्ट है ये जाके कहाँ स्टोर हो जाएगा? OB2 में, ठीक है कि नहीं। तो ऐसे बेटा हम लोग अपने फंक्शन में ऑब्जेक्ट पास कर सकते हैं। और अब जरा सबसे आखिरी वाला देखिए बहुत ध्यान से, जो सबसे आखिरी वाला जो मैंने यहाँ पे लिखा है मेथड हेडर, इसको पढ़िए और देखिए आपको क्या समझ में आता है। मैंने देखिए क्या लिखा है, स्टूडेंट फंसी और फिर ब्रैकेट में स्टूडेंट OB। अब बताइए क्या क्या चीज़ें समझ में आ रही हैं। पहला चेंज क्या होगा कि वॉइड की जगह क्या लिख गया? स्टूडेंट। आपको पता है कि फंक्शन हेडर के तीन पार्ट होते हैं, क्या नाम है फंक्शन का? फंसी। वॉइड की जगह लग गया है स्टूडेंट और आर्गुमेंट में है स्टूडेंट OB। तो इसकी बेटा मीनिंग ये हुई कि ये जो फंसी नाम का फंक्शन है इससे अगर आपको काम कराना है तो ये जब कॉल होगा तो इसको आपको एक स्टूडेंट टाइप का एक ऑब्जेक्ट पास करना पड़ेगा, ओके। और उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग, वॉइड नहीं लगाए, क्या लिखा है? स्टूडेंट, यानी कि आफ्टर प्रोसेसिंग इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप है वो भी क्या है, एक क्लास का ही नाम लिखा हुआ है, यानी कि ये फंक्शन एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, ठीक है ना। तो यानी कि ये ऐसा फंक्शन है बेटा जो काम करने के लिए एक ऑब्जेक्ट लेगा और आफ्टर प्रोसेसिंग उसी सेम क्लास का एक ऑब्जेक्ट ये रिटर्न भी करेगा, ठीक है। यानी कि ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास भी हो रहा है और ऑब्जेक्ट यहाँ पे रिटर्न भी किया जा रहा है, ठीक है। तो हमारे आगे अब ऐसे ही फंक्शंस आने वाले हैं
जहाँ पे हमारे सामने बेटा अलग अलग टाइप की क्लासेस आएंगी, ठीक है, और हम लोग क्या कर रहे होंगे, उनके ऑब्जेक्ट या तो कहीं पास कर रहे होंगे या किसी फंक्शन में उन ऑब्जेक्ट्स को एक्सेप्ट करके काम करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा खाली इसका हम लोगों ने यहाँ पे जो बेस था उसके बारे में बात की। अब अगली जो क्लास होगी उसमें मैं आपको फिर इसके फर्स्ट प्रोग्राम की तरफ ले चलूँगा। मैं एक शीट यहाँ पे इस लेक्चर के साथ अटैच कर रहा हूँ, ठीक है, जो इस टॉपिक के ऊपर जितनी भी क्वेरीज हम लोग करने वाले हैं वो उस शीट में दी हुई हैं। जब ये शीट कंप्लीट हो जाएगी बेटा तब हम लोग फिर कुछ बोर्ड्स की प्रॉब्लम जो है वो भी यहाँ पे सॉल्व करेंगे। हालांकि इस शीट में भी बहुत सारी प्रॉब्लम बोर्ड्स वाली हैं, उनके आगे उनका ईयर भी लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो अब हम लोग इस शीट को बहुत ध्यान से करेंगे और आप लोग इसको बहुत अच्छे से फॉलो करिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और क्लास 12th में देखिए खाली एक ही दो टॉपिक है जिनमें थोड़ा सा लॉजिक का यूज़ होना है, ठीक है, तो उनमें सबसे इंपॉर्टेंट यही है, ठीक है। तो चलिए ओके बेटा, आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, फिर अगली क्लास में मैं आपको प्रोग्रामिंग स्टार्ट करते हैं। ओके, थैंक यू।